राजू को बगीचे में काम करना बहुत पसंद था। एक दिन उसने एक अजीब सा पौधा लगाया जिसकी पत्तियां चमकती थीं। कुछ ही दिनों में पौधा बड़ा हुआ और अचानक बोला, धन्यवाद राजू, तुमने मुझे प्यार दिया। राजू चौंक गया पर डर नहीं लगा। पौधा रोज उससे बातें करने लगा, मौसम, दोस्ती और पेड़ पौधों की बातें। धीरे धीरे राजू का बगीचा हरा भरा और मशहूर हो गया। लोग दूर दूर से उस बोलने वाले पौधे को देखने आने लगे। पौधा बोला, अगर सब पेड़ पौधों से प्यार करें तो धरती खुश हो जाएगी। राजू ने सीखा, प्रकृति से दोस्ती सबसे खास होती है।